بسم الله الرحمن الرحيم غير مضار وصية من الله والله عليم حليم لحمد الله تعالى سورة النساء کا جو اصل عنوان ہے وہ ہے اصلاح معاشرہ، پھر اصلاح معاشرہ میں پہلے دو رکوعوں کے اندر جو عنوان بیان ہوا ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ پہلے رکوع میں تھا کہ گھر میں ناجائز مال کی آمد کو روکنا، اور دوسرے رکوع میں آپ نے سنا کہ جو گھر میں مال موجود ہے اس کی عادلانہ اور منصفانہ تقسیم بذریعہ وراثت۔ اس رکوع کے اندر آپ ابھی مجھ سے 13 جو اصحاب فروض ہیں ان کے حصے سن چکے ہیں، 4 جناب والا ترتیب سے آپ کی خدمت میں بات ذکر کی تھی کہ اولاد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کی وراثت کی 4 صورتیں بیان ہوئی ہیں، اور ماں باپ کی 3 صورتیں بیان ہوئی ہیں، اور خاوند اور بیوی کی 2 صورتیں بیان ہوئی ہیں، اور آخر میں 2 صورتیں کلالہ کے بارے میں بیان ہوئی ہیں، جس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جس کا نہ کوئی اصول ہے اور نہ ہی اس کا کیا ہے کوئی فروع ہے، اور یہاں پر اس کے مادری جو بہن اور بھائی تھے ان کا تذکرہ ہوا۔ تو یہ گویا کہ کل 13 آپ کے سامنے میں نے افراد ذکر کیے اور ان کی وراثت کا تذکرہ کیا۔ اب ان 13 کے ساتھ جو چیز بار بار بیان ہوئی وہ کیا تھی کہ وراثت کی جو تقسیم ہے یہ کب ہوگی؟ پہلے اس کے مال میں سے اس کا کیا ادا کیا جائے گا؟ قرضہ ادا کیا جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ اگر اس نے کوئی وصیت کر رکھی ہے اس کو کیا دیا جائے گا؟ ادا کیا جائے گا۔ اور یہ بھی میں آپ کو سمجھا چکا ہوں کہ وصیت کس کے لیے ہوتی ہے؟ جو وراثت کا وارث بن رہا ہے؟ نہیں، اس کے لیے نہیں ہوتی، یہ قانون ہے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ لا وصیت لوارث، جس کو وراثت میں حصہ مل رہا ہے اس کے لیے وصیت نہیں ہوتی، اور وصیت مال کے کتنے حصے میں ہوتی ہے؟ تیسرے حصے میں۔ یہ قانون ہے کچھ مسائل وراثت کے حوالے سے۔ اور جو بات آپ نے سنی کہ وراثت دینے کا دار و مدار کس بات کے اوپر ہے؟ جن کو آپ دے رہے ہیں ان کی ضرورت اور ان کی حاجت کو سامنے رکھ کے دینا ہے، یا میت کے ساتھ رشتہ داری کو سامنے رکھ کر دینا ہے؟ ہاں، میت کے ساتھ کیا ہے؟ رشتہ داری کو سامنے رکھ کے دینا۔ اچھا، دوسری بات جو آپ نے سنی، جن کو آپ دے رہے ہیں کیا اس اعتبار سے دینا ہے کہ ان میں سے کس کا ہمارے ساتھ، ہمیں کون زیادہ نفع پہنچا رہا ہے اور کون ہمیں زیادہ فائدہ پہنچا رہا ہے، اس کو سامنے رکھ کر دینا ہے، یا صرف رشتہ داری کی بنیاد پر؟ صرف رشتہ داری کی بنیاد پر، کیونکہ وہ بات تو اللہ رب العزت نے فرما دی ہے کہ آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، تم نہیں جانتے
कि तुम्हारी औलाद में से तुम्हारे लिए दुनियावी एतबार से और दीनी एतबार से कौन ज्यादा नफा मंद है, ये तुम नहीं जानते। इसलिए इसको देखकर कभी भी विरासत की तकसीम नहीं करनी, बल्कि फरीजतम मिनल्लाह, ये हिस्से जो अल्लाह ने बयान किए हैं ये फर्ज हैं, और फर्ज भी किसने किए हैं, अल्लाह ने किए हैं। देखिए जरा, ये कावानीन थे उस विरासत के मसाइल के हवाले से बुनियादी। अब जरा देखिए आखिर में जो कलाला की विरासत के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक लफ्ज़ जिक्र फरमाया है, अल्लाह फरमाते हैं गैर मुज़ार्रिन, फरमाया कि उसका कर्जा भी अदा करना है, उसकी वसीयत को भी नाफिज करना है, लेकिन शर्त यह है कि वो कलाला जो मरने वाला है, जिसका बाप दादा कोई नहीं, जिसकी औलाद कोई नहीं, गैर मुज़ार्रिन, वो वसीयत के जरिए से और कर्जे के जरिए से अपनी किसी वारिस का नुकसान न करने वाला हो। कर्जे की वजह से और वसीयत की वजह से अपने किसी वारिस का नुकसान करने वाला ना हो, फरमाया कि ये शर्त है। आगे अल्लाह देखे ना, पीछे अल्लाह फरमाते हैं फरीजतम मिनल्लाह, यहां पर इख्तिताम पे अल्लाह फरमा रहे वसीयतम मिनल्लाह, ये ताकीदी हुक्म है तुम्हें किसकी जानिब से, अल्लाह की जानिब से, समझे कि ना। अब यहां पर मुफस्सरीन फरमा रहे हैं कि देखिए पीछे जितनी जगह हैं जहां पर अल्लाह फरमाते हैं कि उसकी वसीयत को भी जारी करना है, उसका कर्जा भी अदा करना है, हर जगह पर यह शर्त मलहूज है कि गैर मुज़ार्रिन, मरने वाला अपनी वसीयत के जरिए और कर्ज के जरिए से अपने किसी वारिस को नुकसान पहुंचाने वाला ना हो। यहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खास तौर पर कलाला के साथ इसको क्यों जिक्र फरमाया, औलाद के साथ भी जिक्र नहीं फरमाया, वालिदैन के साथ भी जिक्र नहीं फरमाया, खावंद और बीवी के साथ भी जिक्र नहीं फरमाया, हालांकि वहां पर भी शर्त मलहूज है। यहां पर इसको इसलिए जिक्र फरमाया है क्योंकि हो सकता है कलाला ये समझे ना कोई मेरा बाप दादा है, ना कोई मेरा धी पुत्र है, मैनू केड़ा किसी नु कशा देवण दी लोड़ है, वो वसीयत ऐसी कर जाए, कर्जे के बारे में बातें ऐसी कर दे कि जो उसके बाकी बहन भाई हैं वरसा, उनको वो क्या कर दे भाई, महरूम कर दे। अल्लाह फरमाते हैं ध्यान करना है कलाला ने, औतर ने, खातर ने, गैर मुज़ार्रिन, अपनी वसीयत और अपने कर्जे के जरिए से किसी वारिस का नुकसान नहीं करना। क्योंकि आमतौर पर यह बात हम सुनते रहते हैं, जिसकी जनाबे वाला कोई ना हो ना, वो कहते हैं साडा ना कोई रोंदा है ना कोई रोंदी, सानू कड़ी लोड़े जनाबे वाला टेंशन दी, समझ आएगी ना, बहना बिरावा केड़ा साडे नाल कोई चंगा सलूक किया है जनाबे वाला। तो इस हवाले से अल्लाह ने फरमाया कि ठीक है तेरी औलाद कोई नहीं है, ठीक है तेरे मां बाप मर चुके हैं, न तेरे ऊपर कोई है न तेरे नीचे कोई है, लेकिन कम अज कम तेरे बहन भाई तो मौजूद है, ये मेरा हुक्म है कि गैर मुज़ार्रिन, वसीयत के जरिए से और कर्जे के जरिए से अपने किसी वारिस का नुकसान नहीं करना, समझ आएगी जना। अब जरा सुनिए, ये हर जगह के ऊपर ये कैद मलहूज है कि बेटे का भी हक बनता है कि वो नुकसान ना करे, खामद का भी हक बनता है कि नुकसान ना करे, बीवी का भी हक बनता है कि नुकसान ना करे, मगर इसका खास तौर पर जिक्र क्यों है, क्योंकि इसके ऊपर नीचे कुछ भी नहीं है, यहां पे खतरा ज्यादा था नुकसान करने का, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर इसको जिक्र फरमाया। अब जरा देखिए, अब वरासा का नुकसान किस तरीके से वो कर सकता है, चार सूरतें मुफस्सरीन ने बयान फरमाई है। पहली सूरत जरा देखिए, ये है कि कर्ज जो है ना, कर्ज, अब चूंकि उसकी नीयत, जब आदमी की नीयत खराब हो जाए बस फिर उसको सीधा करना क्या होता है, बहुत ही मुश्किल हो जाता है जनाबे वाला। अब उसके ऊपर कर्जा था ही कोई नहीं, औतर नहीं खातरे, किसी का कर्जा नहीं देना, लेकिन उसे पता है मैं मर गया, मेरे बहन भाइयों को कुछ मिलेगा मेरी विरासत में से, वो चाहता है मैंने इनको कुछ देना नहीं है, वो उनका नुकसान कैसे कर सकता है कर्जे के जरिए से, उसने किसी का भी कर्जा नहीं देना, वो कहता है लिख लो मैंने 50,000 फलाने का देना है, 10,000 फलाने का देना है, 20,000 फलाने का देना है, और उसको उनके साथ पहले उसकी जनाबे वाला तरतीब बनी हुई होती है कि मैं ये कह दूंगा इसलिए मेरे माल में से बाद में तुमने क्या है ले लेना है। अब असल में वो हक किन का बनता था, उसके बहन और भाइयों का बनता था, उसने जबरदस्ती अपने ऊपर कर्जा मुसल्लत कर लिया और उनके हक को उसने क्या कर दिया, मार दिया। अल्लाह फरमाते हैं गैर मुज़ार्रिन, मरने वाला दुनिया छोड़ के जा रहा है मगर अपने माल के जरिए से अगर किसी का भी हक बनता है तो उसको नुकसान पहुंचाना
नहीं है, समझ आएगी जनाब। दूसरी सूरत यह है कि उसने किसी से कर्जा लेना है, किसी से कर्जा लेना है। अब जाहिर बात है कि जो उसने लेना है उसमें उसके वारसों का हक है या नहीं है, वो कहता है बस भाई मैंने किसी से भी कुछ नहीं लेना, नुकसान हो गया या नहीं हो गया। हाँ ये समझ ले जरा बातें, ये इन बातों का बड़ा ख्याल रखना है, इसलिए इसके ऊपर बहुत अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाराजगी है। अल्लाह फरमाते हैं तिलका हुदूदुल्लाह, ये जितने मैंने हिस्से बयान किए हैं और जितनी चीजें मैंने बयान की हैं, तिलका हुदूदुल्लाह, ये सारी अल्लाह की क्या हैं, हदें हैं, समझ आएगी। और जिसने अल्लाह की इन हुदूद को फलांगा, व यतअद्दा हुदूदहू, जिसने उसकी हुदूद से तजावज किया, युदखिलहु नारा, अल्लाह उसे कहां दाखिल करेंगे, जहन्नम की आग में दाखिल करेंगे, और खालिदन फीहा, चंद घंटों और मिनटों के लिए नहीं, हमेशा हमेशा वो क्या है उसके अंदर रहेगा, समझ। ये विरासत के मसाइल ये अल्लाह की हुदूद में से क्या है भाई, हदें हैं, समझ आएगी। तो पहली सूरत क्या है कि किसी का देना ही नहीं कर्जा, लेकिन अपने वुरसा को महरूम करने के लिए लोगों से अंडरस्टैंडिंग करके कहता है कि मैं कह दूंगा बाद में तुम इनसे ले लेना, या किसी से कर्जा लेना था उसने कह दिया कि मैंने किसी से भी कुछ लेना देना नहीं है, वुरसा को उसने क्या कर दिया भाई, महरूम कर दिया, समझ आएगी जनाबे वाला। ये मैं दो दिन पहले जब मुफस्सरीन की ये बातें पढ़ रहा था और फिर अपने मुआशरे में देख रहा था, तो ये सारी सूरतें भाई जान आज पाई जा रही हैं, हत्ता के हकीकी बाप हकीकी औलाद को महरूम कर रहा है, हकीकी बाप अपनी हकीकी औलाद को क्या कर रहा है, महरूम कर रहा है, समझ आएगी जनाब। ऐसे केस भी और ऐसे मसाइल भी मेरे पास आए हैं कि जिन लोगों ने कर्जा देना है वो औलाद को कहती है कि हमने तुम्हारे बाप का कर्जा देना है, लेकिन बाप कहता है मैंने इनसे अल्लाह की कसम कुछ भी लेना देना, समझ आ गई। ये देख ले जरा, इन चीजों का ख्याल रखना है। अल्लाह फरमाते हैं ये मेरी हुदूद है जो मैं बयान कर रहा हूं, इनसे जिसने तजावुज किया युदखिलहु नारा, उसे मैं कहां दाखिल करूंगा, जहन्नम की आग में, खालिदन फिया। तीसरी सूरत, पहली सूरत कर्जा देना ही नहीं, ऐसे कह देता है मैंने कर्जा देना है। दूसरी सूरत कर्जा लेना था मगर कहता है मैंने उनसे क्या कर लिया है, ले लिया है। और तीसरी सूरत यह है कि वो 1/3 जो खुदा का हुक्म है कि इससे ज्यादा वसीयत नहीं कर सकता, उसने इससे ज्यादा क्या कर दी है भाई, वसीयत कर दी है, तब भी वुरसा का क्या है, नुकसान है। और चौथी सूरत बड़ी अजीब मुफस्सरीन ने लिखी है, मुफस्सरीन फरमाते हैं कि ये जो वसीयत करनी होती है गरीब मस्कीन रिश्तेदारों के लिए, मोहताजों के लिए, किसी रिफाए आमा के कामों के लिए, इसका मकसद तो एहसान होता है, नेकी होती है, अल्लाह की रजा होती है। उसने वसीयत तो की है, की भी 1/3 में से है, मगर उसकी नीयत अल्लाह की रजा वाली नहीं, नीयत वारसों का हिस्सा कम करना है। नीयत क्या है, वारसों का हिस्सा कम करना है। फरमाया इसमें उसने अपनी आखरत का भी नुकसान किया है और वुरसा का भी क्या किया है, नुकसान किया है, समझ आएगी। ये बात है, अगर असल में तो आपको पता है ना कि दारो मदार किसके ऊपर होता है, इंसान की नीयत के ऊपर होता है। इंसान जहर तो कह रहा है कि ये इसको दे देना, इसको दे देना, ये बड़े मोहताज है, मगर अंदर नीयत ये है कि चलो जितना हिस्सा मेरे भिरामा का की हो गया, घट गया, समझ आएगी जनाब। क्योंकि कलाला की बात हो रही है ना कि जिसकी औलाद मौजूद नहीं है, समझ आएगी। अब इस सिलसिले में जो है ना, मैं आपको 1-2 अहदीस से बात सुनाता हूं ताकि फिर आपको बात समझ आए कि मरते हुए अगर कोई आदमी कर्जे के जरिए से, वसीयत के जरिए से अपने किसी वारिस का नुकसान कर देता है तो फिर उसके लिए क्या सजा है। पहले ये बात सुनिए कि जो आदमी सदका देता है ना जिंदगी के अंदर और सेहत के अंदर, और एक सदका देता है जब वो मरने के करीब होता है, जरा सुन लीजिए उसमें और मौत के वक्त के सदके में क्या फर्क है। अन अबी सईद अल खुदरी अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा लअन यतसद्दक अल मरउ फी हयातिही बिदिरहम, फरमाया के अलबत्ता अगर ये के सदका करे कोई आदमी अपनी जिंदगी में बिदिरहम, एक दिरहम का, खैर लहू मिन अन यतसद्दक बिमिअतिन इंद मौतिही, मौत के वक़्त 100 दिरहम सदका करे और जिंदगी में 1 दिरहम सदका करे, 1 दिरहम उन 100 दिरहमों से ज्यादा फजीलत वाला है। तो इसमें फिर वो शक पड़ सकता है,
इसमें क्या पढ़ सकता है, वही शक पढ़ सकता है कि बुरसा को क्या करना चाहता है, नुकसान पहुंचाना चाहता है, महरूम करना चाहता है, समझ आएगी ना। इसलिए इसको ना इमाम अबू दाऊद ने जिस उनवान के साथ जिक्र किया वो भी जरा आपको समझा दूं, बाबू मा जा फी कराहियतिल इजरार फिल वसीया, वसीयत के जरिए से किसी को नुकसान पहुंचाना ये मकरूह है। और नुकसान पहुंचाने की एक सूरत यह भी है कि वो कहे चलो भाई इतने पैसे अल्लाह के नाम पर क्या दे दो भाई मेरे माल में से। इसलिए अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि अगर तुझे सदका देने का शौक है मौत के वक्त 100 रुपया दे और जिंदगी में 1 रुपया दे, वो 1 रुपया भी उन 100 रुपए से खैर उन क्या है, बहुत बेहतर है। समझ आएगी जनाब वाला। अब जरा सुनिए इससे अगली हदीस जो इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने नकल फरमाई है, फरमाते हैं जरा देखिए, ये हजरत सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है, अन्न अबा हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु हद्दसौ अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال। अब ये जरा गौर से सुनना भाई, जरा गौर से सुनना, जिनकी कम से कम 60 साल उम्र हो चुकी है वो गौर से सुने, इस हदीस में 60 साल का अदद है। अल्लाह के हबीब ने फरमाया इन्नर रजुला लयअमलु, बेशक एक मर्द अमल करता रहता है, अविल मरआ बिताअतिल्लाह, या औरत अल्लाह की इताअत में लगी रहती है, 60 सनतन 60 साल, कितने साल, 60 साल मर्द है या औरत है वो अल्लाह की इताअत में और फरमाबरदारी में लगा रहता है, सुम्मा यहज़ुरुहुमा अल मौतो, फिर उन दोनों के पास मौत आती है, फयुज़ारराने फिल वसीया, वो वसीयत के जरिए से अपने वरसा का क्या कर देते हैं, नुकसान कर देते हैं। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं फत्ताजीबू लहू मन्नार, 60 साल की इबादत खत्म, उनके लिए जहन्नम वाजिब। बस देख लो जी, फिर समझ आएगी। 80 की साढ़ी तरीके थी होंगी ना, चार दड़े याद पर रखे सिन्न बाकी से हाथ लाया हाई अगर सादा की बरसी, समझ आएगी जनाबे वाला। इसलिए ध्यान करें, मैं वो गालिब ने नामालूम किसके लिए कहा था मगर बात उसकी ठीक है कि अब तो कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना आया तो गमी थोड़ियां से मक्खन कोई नहीं। समझ आएगी जनाबे वाला, ये बात ज़हन में रखे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं 60 साल बिताअतिल्लाह, वो किस में रहा है, अल्लाह की उसकी फरमा बरदारी में रहा है, मौत के वक्त ऐसी वसीयत की है जिसके जरिए से वरसा का क्या हो गया है, नुकसान हो गया है, फत्ताजीबू लहू मन्नार, उन दोनों के लिए जहन्नम क्या हो जाती है, वाजिब। समझ आएगी जना। ये देख लीजिए कि आदमी जाते हुए भी उसको ख्याल रखना चाहिए कि मेरे जो वरसा है, मेरे पीछे जो लोग हैं, औलाद है, और इसी तरह मेरे बच्चे हैं, और इसी तरह मेरे वालिदैन हैं, इसी तरह मेरे घर वाले हैं, मेरी बीवी है, बीवी है तो उसका खामद है जनाबे वाला, और उसकी अगर कोई औलाद नहीं लावलद है और लेकिन उसके बहन भाई मौजूद हैं, तो मौत के वक्त भी अगर वो अपने रिश्तेदारों में से किसी एक का वसीयत के जरिए से, कर्जे के जरिए से नुकसान कर देगा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर उसने 60 साल भी इबादत में गुजारे हैं तो 60 साल की इबादत क्या हो जाएगी, जाया हो जाएगी। फिर अल्लाह के नबी ने कुरान मजीद की यही आयत पढ़कर सुनाई, हजरत अबू हुरैरा ने भी पढ़ी, वकारा अलैया अबू हुरैरा मिन हाहुना, उनके शागिर्द कहते हैं अबू हुरैरा ने फिर हमारे ऊपर ये आयत पढ़ी, मिन बादी वसीयतिन यूसा बिहा औदैन गैरा मुजारिम वसीयतम मिन अल्लाह। समझ आएगी जनाबे वाला। इस बात का भाई बहुत ख्याल रखना है, जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने माल दिया है वो इस बात का भी ख्याल रखें और जिंदगी में सदका करें, ये मौत के वक्त के सदके से 100 गुना क्या है भाई, बेहतर है। समझ आएगी जनाबे वाला। और कुछ और मौत के वक्त भी अगर किसी माल का किसी के लिए थोड़ी बहुत तीसरे हिस्से में से भी वसीयत करें ना, तो नीयत क्या होनी चाहिए, वारसों का हिस्सा कम हो जाए या अल्लाह की रजा। अगर नीयत यह है कि इसके जरिए से वरसा का हिस्सा कम हो जाएगा, 4 रुपये इन्नर तक घट लब से, समझ आ गई, तो बस फिर उनके आपने 4 रुपये कम किए, अपने लिए किसको वाजिब कर लिया, जहन्नम की आग को वाजिब कर लिया। समझ आएगी जनाब। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। ये सारा किताबुल वसाया
और वसीयत के मसाइल हैं। यहाँ पर वही रिवायत जो भी मैंने आपको सुनाई है हज़रत अबू उमामा से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर हक वाले का हक मुकर्रर कर दिया, फला वसीयत ले वारिस, अब जो वारिस बन रहा है उसके लिए वसीयत का कोई हुक्म नहीं है। समझ आ गई जी, ये बात है जी। अल्लाहु अकबर। बस ये विरासत जो है ना, आदमी का दिल चाहे ना चाहे अल्लाह की तरफ से जबरी हक है, बंदा अल्लाह के हुक्म के सामने क्या है, बेबस और मजबूर। जिसने माल दिया है उसने हिस्सा मुकरर कर दिया है, बस। अब इसमें किसी का कोई बस चल सकता नहीं, इसमें कोई हमारा बस नहीं चल सकता। देखिए जी, अल्लाह फरमाते गैर मुदार वसीयतम मिन अल्लाह, ये वसीयत है तुम्हें किसकी तरफ से, क्योंकि मेरा माल है, मेरी मर्जी है, मैं जैसे इसके बारे में फैसला कर दूं। वल्लाहु अलीमुन, तुम नहीं जानते, सब कुछ जानने वाला कौन है, अल्लाह हलीमुन, और अल्लाह जो है ना बड़े हौसले वाला है और बड़े जनाबे वाला, हिल्म वाला है। अगली जो अल्फाज है ना उनका सिर्फ तर्जमा सुन लें, कुछ वजाहत इंशाल्लाह कल अर्ज कर देंगे। अल्लाह फरमाते हैं तिल्का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की क्या है, हुदूद है। वमन युति अल्लाह व रसूलहु, और जो इन हुदूद में अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा, यानी अपने माल में सही अंदाज में काम चलाएगा, खास तौर पर मौत के वक्त और उसके बाद के वरसा विरासत को सही तकसीम करेंगे, युदखिलहु जन्नात, अल्लाह उसको कहां दाखिल कर देंगे, जन्नत के अंदर। इसलिए मैं आपको बताता रहता हूं ना कि अकीदा तौहीद के सही होने के बाद, पैगंबर की खत्म नबूवत पे सच्चा ईमान होने के बाद, माली मुआमलात में आदमी 100% ठीक हो, बस फिर जन्नत के दाखले में कोई रुकावट, हाँ बस ये बात सुन ले। युदखिलहु जन्नात, इन दाखिल करेगा अल्लाह उसको जन्नात में, तजरी मिन तहती अल अनहार, जिसके नीचे नहरें बहती होंगी, खालिदीन फिया, उस जन्नत में फिर हमेशा हमेशा रहना है। वज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, अल्लाह कहते हैं ये असल बड़ी कामयाबी है, ये असल क्या है, बड़ी जन्नत में दाखिल होना, लेकिन शर्त है कि अल्लाह की हुदूद से तजावुज। इसलिए आगे फरमाया वमन यासिल्लाहा व रसूलहू, जिसने नाफरमानी की अल्लाह की और उसके रसूल की, और वो नाफरमानी क्या है, यतअद्द हुदूदहू, अल्लाह की हुदूद से आगे निकल गए, तजावुज कर गए, समझे गए, युदखिलहु नारा, अल्लाह उसको दाखिल करेंगे जहन्नम की आग में, खालिदन फिया, हमेशा हमेशा रहेगा उसमें, वलहू अजाब मुहीन, और उसके लिए अजाब होगा जो अजाब उसको जलील कर देगा, रुस्वा कर देगा, समझ आएगी जनाबे वाला। अल्लाहु अकबर, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए भाई, अल्लाह हमें अपनी जिंदगी में भी मखलूक खुदा की खैरखाई की तौफीक दे, और मौत के वक्त भी खास तौर पर अपने वरसा के साथ, अपने बच्चों के साथ, ख्वाब उनसे हमें नफा हो रहा है या नहीं हो रहा, बीवी से नफा हो रहा है या नहीं हो रहा, जहनी तौर पर किसी भी हवाले से अल्लाह किसी भी रिश्तेदार का हक न मारने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लम व सल्लम तबारक व तआला।